35 से 30 साल पुराना अस्थमा भी जाता है इस लहसुन की खीर से। जी हाँ, आपने सही सुना। 2 लहसुन की कली को पीसकर 250 ग्राम गाय के ताजे दूध में पका लेंगे। जब खीर की तरह गाढ़ा होने लगेगा, नीचे उतार कर ठंडा कर लेंगे। फिर उसमें 2 या 1 चम्मच शहद, जो कि काली मक्खी का पतला काला शहद सामने का है, बाजार की किसी चीज पर हम ट्रस्ट नहीं करते हैं, आपके सामने की चीज होनी चाहिए, उसे मिलाकर सोने से 1 घंटा पहले खीर की तरह खाएंगे। उसके बाद कुछ नहीं खाएंगे। यदि उसके बाद प्यास लगती है तो गर्म पानी थोड़ा सा पीकर और सो जाइए। जी हाँ, इससे आपका अस्थमा सही होगा। और अस्थमा की वजह से पेशेंट में बहुत सारी कमजोरियां भी आ जाती हैं। उसके लिए क्या करें, रात को एक छुआरा भिगा कर रख दें, सुबह उस छुआरे की इसी तरह से खीर बनाएं और पहले छुआरा खा लें, ऊपर से दूध पी लें। और दूध में आप गुड़ या शहद अपने स्वाद के लिए मिला सकते हैं, नहीं जरूरत है तो नहीं भी मिलाएंगे। गाय, देसी गाय का ताजा दूध होना चाहिए दोनों ही रेसिपी में। और ये जो कितना ही पुराना अस्थमा है, उसकी वजह से कमजोरी है, ये फौरन जाएगी। जी, एक काली मिर्च और शहद वाली रेसिपी हमने पहली रील में बताई थी, वो हम यहाँ पर लिंक कर देंगे, वो रील भी अवश्य देखिए। 2 रील लिंक करेंगे कि गेहूं का आटा कैसे खाएं। तो कोई भी जो हम रेसिपी बताते हैं वो इसलिए होती है, वो सब सिंक्रोनाइजेशन में काम करती हैं। आरओ का, फिल्टर का और बॉटल का पानी नहीं पिएंगे, खाने पीने का ध्यान रखेंगे, हाई फाइबर फूड खाएंगे। और परहेज क्या है अस्थमा में, खांसी में या जुकाम में, साइनस में। साइनस से याद आया, साइनस में एक काम एक्स्ट्रा करना है, कितना भी पुराना हो, कि दोनों नाक में सरसों का तेल, जिसमें सूंघने से मिर्ची जैसी लगती है, उसको कोमट यानी कि ल्यूक वार्म करके दोनों नोस्ट्रिल में 2-2 बूंद दिन में 3 से 4 बार डालेंगे। 15 दिन दीजिए इन सब चीजों को, ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। भले से आपने कितना इलाज किया, कितने स्पेशलिस्ट को दिखाया, किसी चीज से आराम नहीं हुआ, ये चीजें आराम करेंगी। और नहीं हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में आकर, और हो तो भी आप रिव्यू जरूर दें। आशा करते हैं आपको ये हेल्प करेगा। और बाकी कोई अगर क्वेश्चन है तो वो कंसल्टेशन के थ्रू सॉल्व होता है, पर अगर आपने इतना कर लिया तो आपको निश्चित ही आराम होगा। धन्यवाद। सेवा के लिए अवसर दिया, आभारी हूं।